सुनो सुनो ना। ये इतनी रात में क्यों उठा रही है? लगता है इसे मुझसे कुछ काम है। पता नहीं ये इतनी रात में पड़ोसन फोन क्यों कर रही है। जी हेलो। ये तो बिल्कुल बेखबर सो रहा है। तुम्हें क्या लगा मैं पड़ोसन का फोन सुन के उठा? मुझे खांसी आ रही थी इसलिए उठा।